पास रहूं ना रहूं, तुम्हारे कदम कभी थमने नहीं चाहिए। तुम्हारे पंख काटने मैं आ रहा हूँ। ये क्या है? पति बाबू के नाम क्या आ गया? आपने स्वर्ग क्यों लिखा? जिस रिश्ते पर दुर्गा माँ का आशीर्वाद है, 6 महीने हो गए, तुमने हमसे हमारे अनिरुद्ध को छीन लिया। मेरा वादा है, तुमसे कोई नहीं तोड़ सकता। ना छूटेगा ना साथ। बैरिस्टर बाबू, देखिए सोमवार से शुक्रवार रात 8:30 बजे।